गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, क्लास 10 सब्जेक्ट इंग्लिश ग्रामर। डियर स्टूडेंट्स, टुडे वी आर गोइंग टू कंटिन्यू आवर आर्टिकल राइटिंग। एंड आई टोल्ड यू अर्लियर दैट आर्टिकल कंटेन 10 मार्क्स इन योर सिलेबस। इफ यू राइट परफेक्ट फॉर्मेट देन यू कैन गेट फुली 10 मार्क्स, बट यू हैव टू अडॉप्ट सम वेज टू गेट 10 मार्क्स। फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा, वी आर गोइंग टू रीड द टॉपिक। Write an article on the topic television watching, prawns and phone. You have to write an article and topic is given here: television watching, prawns and phone. Prawns and phones means beta, advantages and disadvantages. Everything have two parts. One is advantage and second is disadvantage. And in this article, you have to write both advantage and disadvantage. फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा, यू हैव टू राइट अ टॉपिक। देखिए, और टॉपिक इज टेलीविजन वॉचिंग, प्रोज एंड कॉन्स, एंड ईच लेटर शुड बी कैपिटल इन टाइटल। बेटा, ईच लेटर शुड बी कैपिटल, एंड इफ टाइटल इज गिवन इन द टॉपिक देन यू हैव टू राइट दिस सेम टाइटल लाइक दिस, टेलीविजन वॉचिंग, प्रोज एंड कॉन्स। आई हैव रिटन दिस सेम टॉपिक। इफ टाइटल is not given in the topic, then you have to make yourself. आप देखेंगे कि उसके अंदर क्या आना चाहिए जो हमें वॉल्यूम दी हो, then you have to make the topic. After this बेटा, you have to mention the writer name. Writer name is not given in the topic, so you have to write yourself. मैंने यहाँ write किया है by मनिका शर्मा। This contain one mark. If you write title and writer name, इट कंटेन वन मार्क, एक नंबर का ये आपका होता है। आफ्टर दिस यू हैव टू मेंशन द प्रोन्स एंड कॉन्स, इट मीन्स बेनिफिट्स एंड डिसएडवांटेजेस। यू कैन से एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस। फर्स्ट ऑफ ऑल बेटा, यू हैव टू राइट लाइक दिस, टेलीविजन यूज टू बी अ लग्जरी एज अ कपल ऑफ डिकेड्स। इट मीन्स जो टेलीविजन है, इट यूज टू बी अ लग्जरी कपल ऑफ डिकेड्स, कुछ शताब्दी सदियों पहले ये एक लग्जरी लाइफ का पार्ट था, बट नाउ इट हैज बिकम वेरी इजी बिकम एन इंडिस्पेंसेबल पार्ट ऑफ अवर होम्स। एवरीबडी हु इज रिच, हु इज पुअर, हैव टेलीविजन, बट देयर इज ओनली सम डिफरेंस दैट देयर इज सिंपल टीवी, there is LED, there is LCD, which type of TV you are going to use, but every e and each TV provide the same channel, same benefits, same advantages and disadvantages. Now beta, everything have two parts, advantage and disadvantage. It's only depend us how we take advantage. First of all, we are going to do pros. Pros means benefits, advantages. देखिए, we can watch latest news in the TV. It increases our IQ level because of latest news. We came to know that what's happening around us, and we can increase our GK also. After this, there are many live telecasts also. We can see that many programs, many matches, many things are going to organize or live on the television, and we can came to know that what's happened around us. After this, many sports activities, or also we can watch on the TV. There are so many sports channels, and in which game we are interested, we can watch in the TV, like cricket, tennis, table tennis, football, etc. There are so many channels. After this, different types of quiz programs are also organized on the television. We always watch it, Kaun Banega Crorepati, and many other programs for children also that are going to organize on television. With the help of these type of quiz programs, students can increase their GK. After this, informative channels, there are so many informative channels like Discovery, National Geography Channel, History Channel.
channels increase our knowledge, increase our awareness, and we can know so much from this type of channels. After this beta, we can watch weather forecast in the television, and with the help of weather forecast, we came to know that in the map, where is India, where is countries के बारे में पता चलता है, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया, एंड हमें अपने स्टेट्स के बारे में पता चलता है, where is महाराष्ट्र, where is हरियाणा, where is पंजाब. With the help of forecast, we came to know that. After this beta, recreation programs are also organizing on the television. Recreation program means different type of creativity programs. हम देखते हैं on the TV, स्टूडेंट जो चिल्ड्रन के प्रोग्राम आते हैं, आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड, आर्ट अटैक, डिफरेंट टाइप्स ऑफ थिंग्स, हाउ टू मेक दिस थिंग्स, वी कैन ऑल्सो वॉच ऑन द टेलीविजन. इन दिस वे वी कैन से दैट देयर आर सो मेनी एडवांटेजेस ऑफ टीवी. नाउ वी आर गोइंग टू डू दिस एडवांटेजेस ऑफ टीवी. देखिए, फर्स्ट ऑफ ऑल स्टूडेंट्स बेस्टर लोग तो क्या नहीं होते, एवरीबडी नो दैट टू वॉच द टेलीविजन स्टूडेंट मेक सो मैनी एक्सक्यूजेज दैट आई हैव डन माई होमवर्क इन द क्लासरूम, माई टीचर हैज नॉट गिवन द होमवर्क, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सक्यूजेज, एंड दे डू नॉट डू देयर होमवर्क प्रॉपर, दे कीप सफर फ्रॉम होमवर्क, दे ऑलवेज वॉच टीवी, दे नेवर डू देयर होमवर्क, एंड दे मेक डिफरेंट टाइप्स ऑफ एक्सक्यूजेज. आफ्टर दिस इट्स वेरी हार्मफुल टू द स्टूडेंट्स, दे डू नॉट प्ले आउटडोर गेम्स, दे ओनली रिमेन इन द होम एंड वॉच द टेलीविजन, एंड दे वेस्ट देयर टाइम इन वॉचिंग टेलीविजन. इट्स करेक्ट इफ दे वॉच वन और टू आवर्स, बट वेन दे वॉच टीवी ऑल द डे, देन इट बिकम वेरी हार्मफुल. उनकी जो फिजिकल एक्सरसाइज है वो स्टॉप हो जाती है, एंड क्या होता है, दे बिकेम इल. आफ्टर दिस बेटा, मैनी स्टूडेंट्स, मैनी चिल्ड्रन बिकम वायलेंट, यूज वल्गैरिटी, बिकॉज चिल्ड्रन माइंड इज क्रिएटिव माइंड. व्हेन दे वॉच इन टेलीविजन वायलेंस, वल्गर लैंग्वेज, दे ऑल्सो इमिटेट देम, एंड दिस बिकम द रीजन ऑफ क्राइम ऑल्सो. दे डू सो मैनी क्राइम्स बिकॉज ऑफ वल्गैरिटी, बिकॉज ऑफ वायलेंस. तो स्टूडेंट्स क्या करते हैं, इमेजिनेटिव होते हैं, एंड दे इमिटेट द थिंग्स दैट दे वॉच इन द टेलीविजन, एंड दे लर्न सो मैनी बैड हैबिट्स फ्रॉम द टीवी. क्योंकि देखिए बेटा, कोई भी चीज़ है, अगर हमारे पास एक गुड है और एक बैड है, फर्स्टली अवर माइंड अट्रैक्ट फ्रॉम द बैड, बिकॉज जो बैड थिंग है वो हमें ज़्यादा ग्लिटरिंग लगती है और हम उसमें फंस जाते हैं. आफ्टर दिस इट इफेक्ट्स ऑन आई साइड, इफ वी वॉच टीवी फॉर अ लॉन्ग टाइम, देन आवर आई साइड बिकेम वीक एंड वी डू नॉट डू अवर वर्क. सो स्टूडेंट, दीज आर द प्रॉन्स एंड कॉन्स ऑफ दिस टेलीविजन. एवरीथिंग हैज टू पार्ट्स, एडवांटेजेस एंड डिसएडवांटेजेस. इफ वी डू गुड वर्क, वी वांट टू डू गुड वर्क, देन वी कैन डू गुड. नाउ बेटा, दिस इज द टॉपिक, यू हैव टू राइट आर्टिकल ऑन दिस टॉपिक. थैंक यू, हैव अ नाइस डे.